दोस्तों आप देख रहे हैं ऐसे नॉन स्टॉप नॉलेज जहाँ इल्म का सफर कभी खत्म नहीं होता आज हम आपको लेकर जा रहे हैं एक और हैरत अंगेज सफर पर जहाँ आप जानेंगे दुनिया के सात अजायबात में शामिल एक हैरत अंगेज रोड्स के देव कामत मुजस्मे के बारे में तो दो हजार दो सौ साल पीछे कदीम यूनान में खड़े हैं सामने एक अजीम बंदरगाह नीले समंदर की गहराइयां और अचानक एक देव कामत इंसानी मुजस्मा सामने नज़र आता है जो तकरीबन तैंतीस मीटर बुलंद सूरज की रोशनी में चमक रहा है ये है रोड्स का देव कामत मुजस्मा इंसानी तारीख के साथ कदीम तरीन अजायबात में से एक। मगर क्या अब जानते हैं कि ये क्यों बनाया गया था किसने इसे तख्लीक किया और आखिर ये मुजस्मा कहाँ गायब हो गया आइये एक तारीखी सफ़र पर चलते हैं जहाँ हम इस अजीम शाहकार की मुकम्मल कहानी जानेंगे रोड्स की कहानी और मुजस्मे की तामीर की वजह 305 सौ पांच कबल मसीह में जब यूनान के एक खूबसूरत जजीरे रोड्स पर एक जबरदस्त जंग छिड़ गई इस जजीरे के बाशिंदे जो अपनी तजारत और ताकतवर बहरिया की वजह से मशहूर थे एक खतरनाक दुश्मन के निशाने पर आ चुके थे ये दुश्मन था दी मास्ट्रेस अव्वल मकदूनिया का बादशाह मगर रोड्स के बहादुर लोगों ने हिम्मत नहीं हारी उन्होंने एक साल तक मकदूनिया की फ़ौज का मुकाबला किया और आखिरकार दुश्मन को शिकस्त दे दी फ़तेह की खुशी में उन्होंने एक ऐसा यादगार निशान बनाने का फ़ैसला किया जो रोड्स की आज़ादी और ताकत की अलामत बन सके और यूं जन्म लिया रोड्स के देव कामत मुजसमे के अजीम मंसूबे ने रोड्स के देवकामत मुजस्मे की तामीर ये मुजस्मा बनाने का काम यूनानी मुजसमा साज चारस ऑफ लिंडोज़ को सौंपा गया जो अपने वक्त के अजीम तरीन फनकारों में से एक था वो एक ऐसा देओकामत मुजस्मा बनाने जा रहा था जो दुनिया ने पहले कभी नहीं देखा था इस मुजस्मे को 12 साल में मुकम्मल किया गया और दो सौ बानवे कब्ल मसी में इसे शानदार अंदाज में दुनिया के सामने पेश किया गया ये तैतीस मीटर एक सौ आठ फुट बुलंद था यानी तकरीबन आज के ग्यारह मंजिला इमारत के बराबर इसे धात और कांसे से बनाया गया था और इसे सूरज देवता हिलेविस की शक्ल दी गई थी जो रोड्स का मुहाफ तसवर किया जाता था मगर सबसे हैरान कुन बात यह है कि इसका निचला ढांचा लोहे और पत्थरों से बनाया गया था जबकि ऊपरी हिस्सा कांसे की प्लेटों से ढका हुआ था जिसकी वजह से यह सूरज की रोशनी में चमकता था रोड्स के देव कामत मुजस्मे की हैरत अंगेज खसूसिया ये सिर्फ एक आम मुजस्मा नहीं था बल्कि यह एक इंजीनियरिंग का मुआजा था कुछ मौरखीन कहते हैं कि ये बंदरगाह के दाखिली रास्ते पर दो टांगों पर खड़ा था और बहरी जहाज़ इसके नीचे से गुजरते थे लेकिन कुछ मौरखीन का मानना है कि ये सिर्फ एक जगह पर खड़ा था मगर एक बात सब मानते हैं कि ये दुनिया के साथ कदीम अजायबात में से एक था ये मुजसमा रोड्स के बाशिंदों के लिए ताकत और इतिहाद की अलामत था जल्जला और रोड्स के मुजस्मे की तबाही एक अजीम शाहकार का अख्तितमाम मगर बदकस्मती ऐसी ये हैरत अंगेज शाहकार तक ना रह सका दो सौ छब्बीस कब्ल मसीह में एक जबरदस्त जल्द को हिला कर रख दिया ये मुजस्मा अपनी ही टांगों आरोप गोश न सहार सका और गिर कर तबाह हो गया मगर हैरत की बात यह है की ये मलबा तकरीबन आठ सौ साल तक वही पड़ा रहा और लोग उसे देखने आते रहे बिलाखिर छह सौ चौन ईस्वी में अरबों ने जब रोड आरोप हमला किया तो उन्होंने इसके बच्चे खींचे हिस्से को बेच दिया और यूं ये अजीम शाहकार हमेशा के लिए खत्म हो गया क्या रोड्स का मुजस्मा दोबारा बनाया जा सकता है आज भी दुनिया के बहुत से लोग चाहते हैं कि रोड्स का देव कामत मुजस्मा दोबारा तामीर किया जाए जदीद इंजीनियर्स का मानना है कि अगर उसे दोबारा बनाया जाए तो ये दुनिया का सबसे शानदार सियाहती मकाम बन सकता है मगर एक सवाल बाकी है क्या रोड्स के मुजस्मे को दोबारा बनाना मुमकिन है यह हमें सिर्फ तारीख की किताबों में ही इसके वजूद को तस्लीम करना होगा ये एक राज है जो शायद वक्त ही खोल सकता है दोस्तों आपको ये कहानी कैसी लगी अगर ये मुजस्मा आज भी मौजूद होता तो दुनिया कैसी होती क्या हमें इसे दोबारा बनाना चाहिए अपनी राय कमेंट्स में जरूर दें और वीडियो को लाइक और शेयर करें अल्लाह हाफिज